नरेंद्र मोदी ने कहा, जून में अभी मानव इतिहास के सबसे बड़े चुनाव में भारत के लोगों ने मुझे लगातार तीसरी बार सेवा का मौका दिया है और आज मैं इसी वन सीट ऑफ ह्यूमैनिटी की आवाज़ आप तक पहुंचाने के लिए आया हूं। दोस्तों, जब हम ग्लोबल भविष्य की बात कर रहे हैं तो ह्यूमन अप्रोच सर्वप्रथम होनी चाहिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्राथमिकता देते हुए हमें मानव कल्याण, फूड हेल्थ सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी। भारत में 250 मिलियन लोगों की गरीबी से बाहर निकालकर ये दिखाया है कि सस्टेनेबल कैन बी सक्सेस का हमारा ये अनुभव हम ग्लोबल साउथ के साथ साझा करने को तैयार हैं।